हेलो फ्रेंड्स, अगर आपकी बेबी को कफ कोल्ड फीवर हो रहा है और उसे सांस लेने में बहुत ज़्यादा तकलीफ हो रही है तो उसके लिए हमें हैंड टू हैंड घरेलू उपाय क्या करना है। हमें क्या करना है, 2 चम्मच अजवाइन लेनी है, उसको तवे पर सेक लेना है जब तक उसके अंदर चट चट की आवाज़ ना आ जाए, मतलब अजवाइन की खुशबू ना आने लग जाए, तब तक अजवाइन को सेकना है। और उसकी एक कॉटन का कपड़ा लेना है, रुमाल लेना है, उसमें अजवाइन को डाल के बेबी को हल्का हल्का सा दूर से ही सुंघाना है और उसके सीने पे, छाती पे इस तरीके से बहुत हल्का हल्का इस तरीके से ऐसे करना है, जिससे क्या होगा, उसके कफ में आराम आएगा और उसे सांस लेने में भी तकलीफ नहीं होगी और उसका कफ धीरे धीरे निकल जाएगा। ठीक है गाइस, थैंक यू।